तो क्या प्रॉब्लम है यार इसके अंदर? इसके अंदर की प्रॉब्लम हमने फाइंड करी है। एक्चुअली ये आपका जो ब्लोअर वाला दिख रहा है ना पॉइंट, जो कि हाँ। फेस पे हवा फेंकता है, इसके अंदर एक मोटर लगी रहती है कि आपको फेस पे नहीं चाहिए, आपको देखिए नीचे चाहिए। तो वो वाला जो ब्लोअर का जो मोटर है, मोटर का फ्लैप, हाँ। वो फ्लैप है, वो जो है कहीं पे ढंग से बैठ नहीं रहा है। जहाँ पे तक उसको घूमना चाहिए वो फ्री हो गई है शायद। वो मोटर घूमते जा रही है, घूमते जा रही है, घूमते जा रही है, और वो आवाज़ आ रही है। वही नॉइस आ रही है इधर से, जी। ये आप सुन सकते हो। ये तो बड़ी प्रॉब्लम है यार इसके अंदर। हाँ। अब इसका रेजोल्यूशन? इसका रेजोल्यूशन ये है कि अब वो कंपनी वाले आएंगे, पूरा खोलेंगे, हाँ, एसी यूनिट को। और वो जो मोटर है जो कि एक जगह जाके जहाँ पे उसको जैसा चलना चाहिए वो चल नहीं पा रही, तो उसको सही करेंगे या तो फिर रिप्लेस होगा। थैंक यू वेरी मच भैया ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए। कोई और को भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने सर्विस सेंटर से